हमारे पास ज्वेलरीज भी मिल जाती है आपको। ये सब ब्रांडेड प्रोडक्ट है। हाँ जी। तो आप देख सकते हैं जैसे पैराशूट का भी आपको मिल जाएगा, लैक्मे का भी मिल जाएगा, अदर ब्रांड भी हैं काफ़ी। तो लैपटॉप्स की डिमांड बहुत ज़्यादा है, आप देख सकते हैं सारी ब्रांड आपको मिल जाएंगे, लिनोवो वगैरह आप देख सकते हैं। एक ओपन भी मुझे दिखाई दे रहा है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखें डेल में आपको मिल जाएगा इस टाइप से। चलती हैं, सबसे ज़्यादा डिमांड रहती है एसी की। आजकल हर कोई चाहता है कि उन्हें एसी मिल जाए यहाँ पर, और वो भी बहुत ही कम दामों में मिल रही है। एसी पे भी आपको एएसपी से डिस्काउंट मिल जाएगा। रेफ्रिजरेटर्स में रेफ्रिजरेटर की बात करें तो इसमें हम सभी टाइप के रेफ्रिजरेटर आते हैं हमारे पास, सिंगल डोर भी, डबल डोर भी, और जो भी इनमें होती है वैरायटी सभी आती है, छोटा बड़ा। आपको काफ़ी सारा यहाँ पर मिलने वाला है, हर टाइप के आइटम्स रहेंगे। बाकी जो भी न्यू अपडेट रहता है उसके लिए इनका खुद का भी चैनल है कासा रॉक्स के नाम से, उसका मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड किया है। बाकी जितनी भी डिटेल्स है लाइक एड्रेस हो गया, क्वांटिटी, किस टाइप से आइटम्स रहेंगे। ये देखिए, ये आपको डिश वॉश लिक्विड मिल जाएगा कि बर्तन वगैरह साफ़ करने के लिए। सारे मैट्रेसेस आपको मिलने वाले हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स के अलावा सारे ही आइटम्स यहाँ पर हैं। ये आप देख सकते हैं सारे मैट्रेसेस हैं, साइजेस सारे मिल जाएंगे जो जनरली चलते हैं दिल्ली एनसीआर के एरिया में। हर टाइप के जो आजकल अपनी शॉप में या कहीं पे भी आप लगाना चाहते हैं तो उस टाइप से भी यहाँ पे कूलर्स रहेंगे। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल अपनी मार्केट में। गाइस, जैसा कि आप सब जान रहे हैं कि कोविड-19 की वजह से सिचुएशन बहुत ज़्यादा वर्स्ट हो गई है, बट धीरे धीरे सॉल्यूशन मिल रहा है और कंडीशन अब नॉर्मल होने को आई है। और इसी बीच में एक बहुत ही अच्छी वीडियो लेकर आई हूँ। मैं आई हूँ आज रोहतक हरियाणा में, और हम कवर कर रहे हैं ओम एंटरप्राइजेस। गाइस, जैसा कि आप सबने देखा है कि कोविड की वजह से बहुत सारे लोगों की जो जॉब्स हैं वो चली गई हैं। अर्निंग जो है सबसे मेन चीज़ हो गई है कि आजकल बहुत सारे लोगों की जो अर्निंग्स है वो छिन गई है। तो ये एक ऐसी वीडियो है जिसमें जिन लोगों की जॉब चली गई है या जिनके बिजनेस में लॉस हुए हैं तो वो यहाँ से जुड़कर बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं। मतलब मिनिमम आप 10,000 में भी बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। ये एक ऐसी फर्म है जो बहुत सारे आइटम्स में डील करती है। मल्टीपल आइटम्स आपको मिल जाएंगे, लाइक यहाँ पे आपको इलेक्ट्रॉनिक्स भी मिल जाएगा, लैपटॉप्स हो गए, कंप्यूटर आइटम्स हो गए, मोबाइल एसेसरीज, वॉशिंग मशीन, एसी, फर्नीचर, मतलब सब कुछ आपको मिलेगा। ये जो मेरे हाथ में एक लिस्ट आप देख रहे हैं, इस लिस्ट में जितने भी आइटम्स हैं वो सारे मिलेंगे आपको, और सब पे आपको डिस्काउंट मिलेगा। बस प्लस पॉइंट ये है कि जो एक मैं बता देती हूँ, जो लोग वीडियो देख रहे हैं बस ये उन लोगों के लिए है जो बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं। तो सिर्फ सिंगल पीस या अपने पर्सनल यूज़ के लिए आप प्लीज़ कॉन्टैक्ट ना करें। और बिज़नेस स्टार्ट करने का और रन करने का सबसे अच्छा ज़रिया है, आप इनसे जुड़ के कर सकते हैं। आगे हम चलते हैं आप फॉर्म में और सारी डिटेल्स मैं आपको बताती हूँ। ये देख सकते हैं पूरा फॉर्म, स्टॉक आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पे मिल जाएगा, पूरा सपोर्ट आपको यहाँ पे मिलने वाला है। इसलिए बेझिझक होकर एक बार कांटेक्ट ज़रूर करें, आपको हर तरीके से यहाँ पे हेल्प मिलेगी। और आइटम्स की तो ऐसी रेंज है कि आप काउंट करते जाएंगे तो देखते जाएंगे कितने कितने आइटम्स हैं। तो गाइस, हम आ चुके हैं। मैं सबसे पहले आपको मैनेजर से मिलवा देती हूँ। हेलो सर। हेलो सर, आपका नाम? मेरा नाम आशीष है और इधर मैं मार्केटिंग हैंडल करता हूँ। ओके सर, अपनी फर्म के बारे में थोड़ा डिटेल में बताइए, किस टाइप से आप डील करते हैं, किन किन आइटम्स में डील करते हैं? देखो, पहला यहाँ पे फर्स्ट टर्म ये है कि यहाँ सिर्फ होलसेल में डील होता है, ठीक है, या रिटेल में कोई डील नहीं होता। अगर कुछ रिटेलर्स के कॉल आते हैं कि भाई वो हमको ज़्यादा मतलब अमाउंट में स्टॉक चाहिए तो वो भी हम हैंडल नहीं करते। तो प्लीज़ रिटेल के लिए यहाँ कोई कॉल ना करें, सिर्फ होलसेल में डील होती है यहाँ पे। जो ऑलरेडी इसका काम करते हैं या जिनका शोरूम है या जो होलसेल में डील करते हैं तो वो उनका यहाँ पे मोस्ट वेलकम है। ओके सर, आइटम्स की जैसे मैंने देखा और मैंने लिस्ट भी अपने व्यूअर्स को दिखाई है कि आइटम्स तो बहुत सारे यहाँ पर मिल जाएंगे। थोड़ा आप भी बता देंगे किस किस टाइप के आइटम्स रहेंगे? सर, आइटम्स का यहाँ पे है, जैसे लार्ज आइटम्स होती हैं यहाँ पे, स्मॉल आइटम्स, लार्ज इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स होगी, जैसे रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, एलईडी मिल जाएंगे आपको बहुत अच्छे स्टॉक में। और इसके अलावा किचन आइटम्स होती है, स्मॉल होम अप्लायंस हो गए, और यहाँ पे स्टेशनरी आइटम्स भी मिल जाएंगे आपको, कॉस्मेटिक आइटम्स भी मिल जाएंगी, और इसके अलावा मोबाइल एक्सेसरीज मिलेगी आपको हर ब्रांड की, और काफ़ी सारी आइटम्स होती हैं। मतलब छोटे से बड़े सारे आइटम्स मिल जाएंगे। कहने को बेसिकली ऐसा बोलते हैं, जो अमेज़न पे बिकता है वो यहाँ पे आपको मिल जाता है होलसेल में। ठीक है सर, स्टार्ट आप बता दीजिए, सबसे पहले कौन सा रेंज दिखाने वाले हैं? स्टार्ट हम करते हैं, देखिए ये सेक्शन है हमारा मोबाइल एक्सेसरीज से रिलेटेड, और प्लस यहाँ पे हम थोड़ा आईटी का स्टॉक भी रखते हैं। असली हमारा जो आईटी का स्टॉक है वो गोडाउन में है, जो क्लोज बॉक्सेस में होता है। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं आपको सारा कंप्यूटर रिलेटेड और मोबाइल एसेसरीज आपको मिल जाएंगी। सर, कुछ आइटम्स आप हमें सिलेक्टेड दिखा दीजिए, किस किस टाइप के रहेंगे? हाँ जी, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मोबाइल एक्सेसरीज का सेक्शन है हमारा। ठीक है, तो इसमें आपको लगभग हर ब्रांड मिलेगा, हर जेन्युइन ब्रांड जो मार्केट में मिलता है, और ये सब प्रोडक्ट आपको जीएसटी बिल के साथ मिलेंगे। ठीक है, अभी जैसे हो गया वन प्लस,
OnePlus मोस्ट डिमांडिंग है। ठीक है। ठीक है, ये हमारे पास बहुत अच्छी क्वांटिटी में अवेलेबल है। ओके। ये तो सिर्फ हम यहाँ पे जो QC मटेरियल होता है, क्वालिटी चेक होने के बाद थोड़ा बहुत आइटम्स यहाँ पे रखते हैं। अदरवाइज हमारे पास क्लोज बॉक्स में काफ़ी ज़्यादा स्टॉक में होता है। हर आइटम का आपको एक अच्छा स्टॉक मिलेगा। ओके। सारा ब्रांडेड रहेगा, सारा ब्रांडेड आपको विद GST बिल मिलेगा। ठीक है। तो आपको किसी बात की मतलब चिंता वाली बात नहीं है यहाँ पे। बट यहाँ पे सिर्फ ये कंडीशन है कि आपको सब कुछ जो भी आइटम्स हैं वो मिक्सअप करनी होती है। जैसे OnePlus भी आप लोगे, Realme भी ले सकते हो आप, सोनी, सैमसंग हमारे पास अच्छे क्वांटिटी में अवेलेबल है। MI हो गया, सैनाइजर वगैरह। हाँ जी। ठीक है, जितनी आपको आप चाहे मुझसे एक पीस ले लीजिए, पर आपको सभी आइटम्स का, सभी कंपनी, सभी ब्रांड का एक एक पीस मुझसे लेना पड़ेगा। ओके। तो इस टाइप से आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं बहुत ही मिनिमम से, जैसे मैंने अगर किसी को बजट का प्रॉब्लम है, बजट का इशू है किसी को, तो वो हमसे कांटेक्ट कर सकता है। डेफिनेटली हम उसकी बहुत अच्छी हेल्प करेंगे। कोई अपना ग्रो करना चाहता है या अपना नया स्टार्टअप कुछ अपना स्टार्ट करना चाहता है तो अपनी बजट के अकॉर्डिंग वो ले सकता है। बट कंडीशन यही रहेगी कि आपको सब ब्रांड्स और सब आइटम्स और सब साइज मिक्सअप करने होते हैं। ठीक है, मैं आपको कुछ दिखा देती हूँ। यहाँ पे जैसे ग्राफिक कार्ड्स आजकल सर बहुत शॉर्टेज चल रही है, बहुत ज़्यादा डिमांड भी है मार्केट में, तो ये भी आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं ग्राफिक कार्ड्स भी। सर वेराइटीज़ क्या क्या रहेंगी ग्राफिक कार्ड्स में? हर टाइप का रहेगा? हर टाइप का मिलता है यहाँ पे, कुछ भी आ सकता है। इसके अलावा प्रोसेसर भी अच्छी क्वांटिटी में आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। ठीक है। ये सब अभी बॉक्सेस में है। हाँ जी। अगर इसका स्टॉक दिखाऊं मैं तो स्टॉक हमारा जैसे जैसे चेक होता जाता है, अभी स्टाफ लॉकडाउन की वजह से थोड़ा कम आ रहा है, तो हम कम चेक करवा पा रहे हैं। तो ये इधर स्टॉक हम मतलब वो करते हैं, अपना चेक करके इधर मतलब सब अरेंज करते हैं। जैसे अगर कोई परचेज करता है तो वो दोबारा से चेक कर सकते हैं क्वालिटी अपने सामने। बिल्कुल। IT में क्या होता है, IT में लोग अपना खुद चेक करके ले जाते हैं क्योंकि उनको ज़्यादा नॉलेज होती है। काफ़ी आते हैं हमारे नेहरू प्लेस से भी आते हैं और महाराष्ट्र से भी आते हैं, बेंगलोर से भी आते हैं, तो आते हैं अपना चेक करके ले जाते हैं। इसके अलावा हम क्लोज बॉक्स में भी डील करते हैं। जैसा अमेजोन से स्टॉक आता है उस पर थोड़ा बहुत मार्जिन ऊपर रख के एज इट इज बॉक्स आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। सर जो भी हम आइटम्स देख रहे हैं इसमें प्राइस क्या रहेगा, मतलब किस टाइप से आप प्राइस देते हैं? हर प्रोडक्ट का अलग डिस्काउंट होता है। मोस्टली प्रोडक्ट का डिस्काउंट जो होता है वो होता है ASP पे। ASP होता है अमेजोन सेलिंग प्राइस, या आप उसको FSP बोल सकते हैं, फ्लिपकार्ट सेलिंग प्राइस। जो प्रोडक्ट फ्लिपकार्ट से आ रहा है उसका फ्लिपकार्ट से डिस्काउंट होता है, और जो अमेजोन से आ रहा है उसका अमेजोन से डिस्काउंट होता है। ठीक है। तो हर प्रोडक्ट पे अलग अलग डिस्काउंट है। ये मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में समझाती हूँ किस टाइप से रहेगा। जैसे ये जो लिस्ट आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, सबसे ऊपर टॉप पर है LED TV। ASP जैसा भी सर ने बताया, अमेजॉन सेलिंग प्राइस 25%, मतलब जो भी अमेजॉन पे प्राइस होगा उससे आपको 25% लेस मिलेगा। तो सर ये जो आपने जो मुझे अभी लिस्ट दी है, ये 6 अप्रैल यहाँ लिखा हुआ है, तो ये 6 अप्रैल से अब तक है? हाँ जी, ये एक्चुअली थोड़ा फ्लक्चुएट करता रहता है अकॉर्डिंग टू टाइम। अभी यही डिस्काउंट चल रहा है, हो सकता है कल आप मुझसे स्टॉक परचेज करें तो इसमें थोड़ा सा और आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाए। तो फ्लक्चुएट होता रहता है अकॉर्डिंग टू टाइम। ठीक है। और अकॉर्डिंग टू स्टॉक, मतलब आपको बेनिफिट तो होना ही होना है। जो भी अमेजोन पे प्राइस है उससे आपको डिस्काउंट पे ही मिलेगा। एक अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, बहुत अच्छा डिस्काउंट हम प्रोवाइड करवाते हैं। नेक्स्ट मैं आपको आइटम्स दिखा देती हूँ। सबसे रनिंग आजकल वर्क फ्रॉम होम बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो लैपटॉप्स की डिमांड बहुत ज़्यादा है। आप देख सकते हो सारी ब्रांड आपको मिल जाएंगे, लिनोवो वगैरह आप देख सकते हैं। एक ओपन भी मुझे दिखाई दे रहा है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, डेल में आपको मिल जाएगा इस टाइप से लैपटॉप। से इसकी भी क्वालिटी चेक करके ये कुछ मैंने लैपटॉप्स ओपन करवाए हैं बॉक्सेस में आपको दिखाने के लिए। आप देख सकते हो ब्रांड न्यू ये गेमिंग लैपटॉप है डेल का। ये देखें, काफ़ी अच्छी इसकी क्वालिटी है, कंडीशन आप देख सकते हैं काफ़ी बेस्ट है। देखते हैं इसमें अगर बैटरी होगी तो ऑन भी हो जाएगा। नहीं, अभी इसमें बैटरी नहीं है। ठीक है, बट आपको कोई चिंता वाली बात नहीं है। जो भी प्रोडक्ट आपको यहाँ से मिलेगा वो क्वालिटी चेक होके बिल्कुल अच्छे मार्जिन पे मिलेगा। आप निश्चिंत होके मतलब डबल क्वालिटी चेक करके आप लेके जा सकते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एप्पल के आइटम्स मिल जाएंगे जो सबसे ज़्यादा डिमांड में रहते हैं। हर टाइप का मतलब सारा ब्रांड आपको यहाँ पर मिलने वाला है जो आज के यूथ की सबसे ज़्यादा डिमांड होती है। एप्पल का भी काफ़ी अच्छा स्टॉक आता है हमारे पास। और आप देख सकते हैं जैसे iMac भी है हमारे पास अवेलेबल। ये भी मतलब अच्छी क्वांटिटी में हमारे पास आते रहते हैं। ठीक है, ये देखिए इस टाइप से भी आपको आइटम्स मिल जाएंगे और सब पे आपको कुछ ना कुछ डिस्काउंट मिलेगा। 25-30 वो फ्लक्चुएट आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आप मतलब बिजनेस करके काफ़ी अच्छा इसमें रन जो है अर्न कर सकते हैं। काफ़ी लोगों को जैसे जैसे इस बिजनेस के बारे में पता लग रहा है वो मतलब आ रहे हैं, और ये अब तो बोल सकते हैं इंडिया में काफ़ी अच्छा इसका मतलब ट्रेंड हो गया इस बिजनेस का। ओके सर, आप ट्रांसपोर्ट कुरियर सारी फैसिलिटीज़? हाँ जी, हम करवा देते हैं ट्रांसपोर्ट, और उसका पेमेंट आपको करना होता है, बस कस्टमर को करना होता है। नेक्स्ट मैं आपको आइटम्स दिखा देती हूँ। देखिए सबसे ज़्यादा डिमांड में जैसे अगेन
ये आपको PS4 मिल जाएंगे, गेमिंग के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, इस टाइप के आइटम्स मिल जाएंगे। गाइज़ एक और चीज़ मैं क्लियर कर देती हूँ, कुछ लोगों को लग रहा होगा थोड़ा मेस्ड अप है, वो आप सबको पता है लॉकडाउन चल रहा है तो स्टाफ की थोड़ी शॉर्टेज है अभी, बट आपको आइटम सारे ही ब्रांडेड और सारे ही वर्किंग कंडीशन में मिलेंगे यहाँ से। नेक्स्ट मैं आपको आइटम दिखा देती हूँ, यहाँ पे आपको कार एसेसरीज भी मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं ये भी सारी ब्रांडेड आपको रहेंगी। सब पर आपको डिस्काउंट मिलने वाला है, जो भी अमेजोन पे या MRP जैसा भी लिस्ट में गिवन है उस टाइप से आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये मैं सिर्फ आपको एक डेमो दिखा रही हूँ, बाकी आपको स्टॉक जितना भी चाहिए वो सारा आपको मिल जाएगा। पूरा मैं अभी आपको विजिट कराने वाली हूँ गोडाउन। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे मोबाइल एसेसरीज़ की बहुत ही बेहतरीन रेंज है। आजकल ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं तो उससे रिलेटेड भी आपको आइटम्स मिल जाएंगे। आप देख सकते हैं हेडफोन्स वगैरह मिलेंगे यहाँ पर। आप इधर देख सकते हैं मोबाइल एसेसरीज़ के सारे ही आइटम्स हैं और सारे ही ब्रांडेड हैं। आप देख सकते हैं, ये देखिए इस टाइप्स के आपको आइटम मिल जाएंगे आगे। पूरा ये सारा मोबाइल एसेसरीज़ का सेक्शन है। Realme हो गया, हर टाइप के हेडफोन्स हो गए, सब कुछ आपको यहाँ पर मिलने वाला है। नेक्स्ट मैं आपको इस सेशन में दिखा देती हूँ, ये देखिए सारे ही आपको ब्रांडेड और रनिंग आइटम्स मिलेंगे। ये देखिए राउटर्स आपको हर टाइप का यहाँ पर मिल जाएगा, देख सकते हैं 2 एंटीना, सिंगल एंटीना, हर टाइप के और भी वैरायटीज़ आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर टाइप का आपको मदरबोर्ड मिलने वाला है। जो मार्केट में आपको चीज़ें नहीं मिलती हैं ईजिली, वो सारी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। बस एक कंडीशन यही रहेगी कि सिर्फ वही लोग परचेज़ करें जिन्हें अपना बिजनेस स्टार्ट करना है। तो हर टाइप की पेन ड्राइव मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं पेन ड्राइव्स की भी वैरायटीज़ हर टाइप की 32 GB आपको मिलने वाला है। सारी ही ब्रांडेड हैं, इस टाइप की पेन ड्राइव्स का भी आपको लॉट मिल जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट अब मैं आपको गोडाउन में ले जा रही हूँ, जहाँ पे आपको हर चीज़ का बल्क मैं आपको दिखाने वाली हूँ। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स आइटम आपको सारे मिल जाएंगे। हर टाइप का आइटम आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। जैसे स्टार्टिंग में ही मैंने कहा था आइटम्स तो बहुत सारे रहेंगे। नेक्स्ट मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ, हर टाइप के स्पीकर्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं होम थिएटर सिस्टम है और ब्रांड आप देख सकते हैं। ये सारा क्वालिटी चेक प्रोडक्ट है, यानी कि इनकी क्वालिटी चेक हो चुकी है। फिलिप्स का आप देख सकते हैं स्पीकर आपको मिल जाएगा। इस टाइप से आपको हर टाइप का स्पीकर यहाँ पर मिलने वाला है। हर चीज़ की अलग अलग रेंज यहाँ पर रहेगी। अब जैसे आपको यहाँ पे बड़े बड़े स्पीकर्स और होम थिएटर्स मिल रहे हैं तो इनके प्राइजेस भी मैं मेंशन कर देती हूँ। प्राइजेस तो जनरली यहाँ पर डिस्काउंट ही रहेगा। सर डिस्काउंट कितना मिल जाएगा हमें स्पीकर्स पे? इस पे डिस्काउंट हो जाता है हमारा ASP से लेके 45% तक अराउंड, वो थोड़ा फ्लक्चुएट करता रहता है ऊपर नीचे। ओके। और आपको एक और चीज़ मैं क्लियर कर देती हूँ, जो भी प्राइस होता है वो पहले अमेजोन पे भी थोड़ा डिस्काउंट होता है, फिर अदर आपको और डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाता है। तो मतलब आपको बहुत अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा टोटल अगर आप चेक करेंगे तो। नेक्स्ट ये सारा स्पोर्ट्स आइटम आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं, यहाँ पे कॉस्मेटिक की रेंज है सारी। आपको सारे ब्रांडेड कॉस्मेटिक्स आइटम आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। आप देख सकते हैं कॉस्मेटिक की रेंज काफ़ी सारी आपको मिल जाएगी। सर कॉस्मेटिक में अगर हम बात करें तो ओवरऑल कितना डिस्काउंट रहेगा? कॉस्मेटिक में अगर डिस्काउंट की बात करें तो MRP से हो जाता है 70-75% ऐसे 70 to 75%। बिल्कुल, ये ब्रांड न्यू ओरिजिनल वो है। इसके अलावा कुछ हमारे पास ज्वेलरीज भी मिल जाती हैं आपको। ये सब ब्रांडेड प्रोडक्ट है। हाँ जी। तो आप देख सकते हैं जैसे पैराशूट का भी आपको मिल जाएगा, लैक्मे का भी मिल जाएगा, अदर ब्रांड भी हैं काफ़ी। इसमें से मतलब सोल्ड आउट हो चुका है। स्टॉक था निविया का भी काफ़ी स्टॉक था, पैराशूट का भी आप देख सकते हो। इसके अलावा लैक्मे का और लोरियल पेरिस का काफ़ी जो ब्रांडेड वो होते हैं, काफ़ी अच्छा स्टॉक था हमारे पास। सेल होता रहता है, एक स्टॉक जाता है दूसरा आ जाता है। कॉस्मेटिक की भी अच्छी मतलब हमारे पास वैरायटी आपको मिल जाएगी। सर इसमें ऐसा तो कुछ नहीं होता कि कुछ प्रोडक्ट एक्सपायर वगैरह ऐसा कुछ? नहीं, आप जो भी चेक करेंगे वो क्वालिटी चेक करके लेके जाएंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इसका मतलब एक्सपायरी डेट चेक कर सकते हैं। हमने तो कराई हुआ है, आप रीचेक उसको कर सकते हैं। तो 1% भी कोई ऐसे प्रॉब्लम नहीं आती है हमारी क्लाइंट के साथ। कस्टमर सेटिस्फेक्शन में काफ़ी अच्छा बिलीव करते हैं। ओके। नेक्स्ट ये मैं दिखा देती हूँ सर, यहाँ पे किस टाइप के आइटम्स रहेंगे? ये हमारा सेक्शन है किचन आइटम्स, किचन से रिलेटेड जो आइटम्स होती हैं। ठीक है। ये हमारे थोड़ा वैक्यूम क्लीनर हो गए, जैसे आप देख लीजिए ये है। मतलब ये सारे वो आइटम है जो ज़्यादातर दिल्ली NCR के एरिया में बहुत ज़्यादा डिमांड, बहुत ज़्यादा चलते हैं, बहुत ज़्यादा डिमांडिंग है। इसके अलावा मिक्सर जो होते हैं, मिक्सर ग्राइंडर, उसकी काफ़ी अच्छी रेंज आपको मिल जाएगी। यहाँ पे भी मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए बजाज, मतलब नाम से बिकने वाली जो कुछ चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें नाम से बिकती हैं। आपको गीज़र यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ये देखिए। सर इन चीज़ों पे ओवरऑल कितना डिस्काउंट रहेगा? गीज़र पे अभी अलग डिस्काउंट है। अगर किचन आइटम्स की बात करें तो ये देख सकते हैं आप, किचन आइटम्स है जो भी हमारे किचन में यूज होती है आइटम, इन पे हो जाता है MRP से 65% ऑफ। 65%? हाँ जी, कभी किसी कंडीशन में 70% भी ऑफ हो जाता है। तो एक अच्छे मार्जिन पे आपको मिल जाता है। बट कंडीशन यही है, सिर्फ यहाँ पे थोड़ा मिक्सअप करके ही कंपनी और ब्रांड आपको लेना होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक सारे आइटम, जैसे भी हमने कैटल वगैरह देखे, मतलब सारे ही किचन आपको यहाँ पे, सारा किचन आइटम्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा जो भी आपके किचन में यूज होता है। हाँ जी, ठीक है। नेक्स्ट सेशन में चलते हैं। नेक्स्ट मैं आपको ये देखिए गोडाउन में दिखा देती हूँ। आप यहाँ देख रहे होंगे पूरा स्टॉक देख सकते हैं। ये सारा LED TVs आपको यहाँ पर मिल जाएंगी और सारे आप देखिए सारा ब्रांड है, सैमसंग है, सेंचुरी है,
आगे आप देख सकते हैं सर, इसमें सारे साइजेस अवेलेबल रहेंगे एलईडी। सारे साइजेस मिलेंगे आपको, आप देख सकते हैं इसमें सारी ब्रांडेड कंपनी आपको मिलेगी। हाँ जी। वन प्लस, हाइसेंस हो गया, सैमसंग हो गया, सोनी हो गया, एलजी हो गया, ओके, और रियलमी, नोकिया, जो भी मतलब मार्केट में बहुत अच्छा अभी चल रहा है ब्रांड, वो आपको यहाँ अवेलेबल मिलेगा। ओके। और एलईडी की बहुत अच्छी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी है हमारे पास। ओके। और इसमें क्या है, इसमें आपको सभी साइज मिक्सअप करके हम देते हैं, जैसे 32 भी हो गया, उसमें 43 भी हो गया, 55 भी हो गया, 24 भी हो गया, मतलब आपकी वैरायटीज बन जाएंगे। हाँ जी। और सभी कंपनीज को मिक्सअप करके ही हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, एलईडी टीवी फर्स्ट पे ही है लिस्ट में, मैं आपको दिखा देती हूँ। जैसा भी बताया था 25% ऑफ आपको मिल जाएगा एएसपी से, अमेज़न सेलिंग प्राइस। अमेज़न सेलिंग प्राइस से 25% आपको ऑफ मिल जाएगा। अगर कोई चीज़ अमेज़न पे ऑलरेडी 25% ऑफ पे चल रही है, हाँ जी, उस पे भी हमने 25% ऑफ डाल दिया, तो ये फ्लैट हो गया, 50% ऑफ आपको मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा आपको डिस्काउंट मिल रहा है सर। जैसे अगर ट्रांसपोर्ट वगैरह करते हैं तो इनमें कुछ टूटने फूटने के चांसेस तो नहीं रहते हैं? नहीं, जो भी मतलब डैमेज होता है उसको हम अलग कर देते हैं, वो हमारा स्क्रैप में जाता है मटेरियल। ठीक है। ये जो भी आपको मिलेगा क्वालिटी चेक करके मिलेगा। ओके। और अगर क्लाइंट हमारे पास आता है तो हम उसके आगे भी दोबारा से क्वालिटी चेक करवा के इसको प्रोवाइड आपको दे देंगे। ओके। और अगेन मैं रिपीट करना चाहूँगी, ये सारी चीज़ें आपको विद जीएसटी मिलेगी, तो इसका मतलब आपको कोई इशू आने वाले चांसेस नहीं है। सारे ब्रांडेड आइटम्स हैं। आगे और भी दिखा देती हूँ, ये देख सकते हैं आपको सोनी, ब्राविया, मतलब सारे ही ब्रांडेड आइटम्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे एलईडी टीवीज़ में। एलईडी का बहुत ज़्यादा स्टॉक है हमारे पास। हाँ जी, देख सकते हैं आप खुद, सारा स्टॉक आपको मिल जाएगा एलईडी टीवी में। वो सारा आप सामने देख रहे हैं, ये सारा एलईडी टीवी ही आपको मिलने वाला है। हर तरह के साइजेस, हर तरह की क्वालिटी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये आपको पूरा स्टॉक मैं दिखा देती हूँ। और सर आप मुझे बता देंगे वहाँ पे एलईडी टीवी का मतलब क्या किया जा रहा है यहाँ पे? अभी ये है जो स्टाफ, ये एलईडी यहाँ पे चेक होती है। जैसे आपने बात किया ना डैमेज का, और जो स्क्रैप में हम निकाल देते हैं, तो डैमेज अगर इधर कुछ भी छोटा सा माइनर भी फॉल्ट निकलेगा तो उसको हम साइड में निकाल देते हैं। ओके। तो वो आपको नहीं देते, आपको क्वालिटी चेक करके देंगे। ठीक है। और अगेन दोबारा भी आप अगर आप जब भी परचेज करते हैं तो आप तब भी क्वालिटी चेक कर सकते हैं। बिल्कुल। और इसमें आपको कंप्लीट एक्सेसरीज मिलेगी, कुछ आपको इसमें मिसिंग नहीं होगा। ओके। सारा जो भी इसके साथ एक्सेसरीज आती है वो भी आपको इसके साथ ही मिलने वाली है। ये देखिए साइजेस आप देख सकते हैं, छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा, सारे ही साइजेस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे एलईडी टीवी में। नेक्स्ट हम चलते हैं सर, ये जो बॉक्सेस क्लोज हैं, इनमें कौन कौन से आइटम रहेंगे? इसमें अगर बात की जाए, और अगर आप बिल्कुल पीछे देखेंगे, पीछे भी बॉक्सेस है, इसमें होम इम्प्रूवमेंट का सामान मिलता है, जो हमारे बेसिकली घर में यूज़ होते हैं। तो वो सब इसमें अभी हमने ओपन करा नहीं है इनको। ये हमारे ज़्यादातर ना क्लोज बॉक्स ही डील हो जाते हैं। ठीक है। तो क्लाइंट्स आते हैं और क्लोज बॉक्स में ही मतलब इसको ले जाते हैं, तो हमको ओपन करने का टाइम भी नहीं मिलता। हाँ जी। सर इसमें मेंशन रहता है कि क्लोज बॉक्स में क्या आइटम रहेंगे? हाँ बिल्कुल मेंशन रहता है, आपको पूरी लिस्ट होगी। इसको स्कैन करके हम पूरी लिस्ट आपको प्रोवाइड करवाते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको एक अच्छे डिस्काउंट पे काफ़ी अच्छा स्टॉक मिल जाता है। ओके। नेक्स्ट मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ पे सारा क्लोज बॉक्सेस का ही आइटम्स है। सारे जो घरों में यूज़ होते हैं वो सारे आइटम्स आपको मिल जाएंगे। बाकी आप देख सकते हैं, यहाँ भी मैं आपको रेंज दिखा देती हूँ। ये सारे सर, ये सारी एलईडी टीवीज़ हैं। हाँ जी। अब वन प्लस की काफ़ी डिमांड आती है, तो हमारे पास वन प्लस का 32 इंच में ये देख सकते हो आप, बिल्कुल ब्रांड न्यू टाइप, बिल्कुल वो है। और इसमें सिर्फ ये होता है कि ये ओपन बॉक्स होते हैं, इनका बॉक्स खुला होता है, अदरवाइज ये बिल्कुल ब्रांड न्यू होता है आप चीज़ें। ओके। कंडीशन भी काफ़ी सही इसमें होती है। इसमें बिल्कुल सारी एक्सेसरीज आपको मिलेंगी, सब कुछ हुआ है। आप देख सकते हो एलईडी वन प्लस की काफ़ी डिमांडिंग है, और काफ़ी लोग हैं जो 32 की ही डिमांड करते हैं। हाँ जी, ये नॉर्मल साइज होता है जो सबसे ज़्यादा डिमांड में रहता है। बिल्कुल, तो इसकी हमारे पास कोई कमी नहीं है। बट सिर्फ आपको 32 नहीं देंगे, उसके साथ हम मिक्स अप करके देंगे, 43 भी मिलेगा, 55 भी मिलेगा। मतलब आपको वैरायटीज ऐसी बन जाएगी कि आप अपना बिजनेस अच्छे से कर सकते हैं। ये देखिए 32 इंच है, ये 43 इंच है, वन प्लस में आपको मिल जाएगा। देखिए, और क्वांटिटी की कोई कमी नहीं है। क्वांटिटी की हमारे पास कभी कोई कमी नहीं होती। हाँ जी, जितना आप लेना चाहते हैं उतना आपको क्वांटिटी मिल जाएगा। नेक्स्ट मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है स्टॉक, ये है ब्लू स्टार, यानी एसीज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ब्लू स्टार की एसी हो गई, एलजी हो गया। एसी जैसे कि गर्मियाँ चल रही हैं, सबसे ज़्यादा डिमांड रहती है एसी की। आजकल हर कोई चाहता है कि उन्हें एसी मिल जाए यहाँ पर, और वो भी बहुत ही कम दामों में मिल रही है। एसी पे भी आपको एएसपी से डिस्काउंट मिल जाएगा। ये पूरा रेंज आप एसीज का दे सकते हैं। और इस साइड आपको यहाँ पे माइक्रोवेव्स दिखाई दे रहे हैं, माइक्रोवेव ओवन हो गए। देखिए हर टाइप की रेंज रहेगी। यहाँ पे आपको 2 टाइप से एसीज मिल जाते हैं, ओपन बॉक्स भी रहेगा और क्लोज में भी आपको मतलब सील पैक भी मिल जाएगा। अभी हम सर से डिस्कस करेंगे कि किस टाइप से प्राइस रहता है उनका। मैं आपको पूरा स्टॉक दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये पूरा स्टॉक आप देख सकते हैं एसीज का। नेक्स्ट मैं आपको दोबारा दिखा देती हूँ। ये देखिए एक और एलईडी का, मतलब एलईडी का इतना स्टॉक आपको यहाँ पर मिलने वाला है जितना आपने कभी देखा भी नहीं होगा। ये देख सकते हैं, सारी ही रेंज आपको एलईडी में मिल जाएंगी, सारी क्वालिटी आपको मिलने वाली है।
जहाँ भी आप देख रहे हैं, जहाँ तक ये पूरी नज़र आ रही है, सारा एलईडी का स्टॉक आपको मिल जाएगा। मोटोरोला और रियलमी, हर टाइप का ब्रांड आपको मिलने वाला है। मतलब ये एक बेस्ट प्लेस है जहाँ से आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। और इतने अच्छे आइटम्स में सारे ही ब्रांडेड आइटम्स हैं। ये पूरा देख सकते हैं, आपको पूरा स्टॉक मिल जाएगा एलईडी का। यहाँ पे अलग अलग आपको वैरायटीज़, अलग अलग साइजेस मिल जाएंगे, पूरा आप चेक कर सकते हैं। वन प्लस, जैसे वन प्लस मतलब आजकल हर कोई परचेज़ करना चाहता है, तो यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे प्राइस में मिल जाएगा। ये देखिए, और इस टाइप के आइटम्स में अगर आप बिज़नेस करते हैं तो हमेशा आपको प्रॉफिट ही रहेगा, कभी लॉस होने के चांसेस ही नहीं है। ये देखिए, ये आप सामने देख सकते हैं। देखिए फिलिप्स की 70 इंचज़ में आपको मिल जाएगी एलईडी टीवी। यहाँ भी ये देखिए, ये भी फिलिप्स में आपको मिलने वाली है। नेक्स्ट, जैसे स्टार्टिंग में कहा था कि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स के सारे आइटम्स मिल जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं सारे टाइप के आपको रेफ्रिजरेटर्स हैं, वर्लपूल, सैमसंग, हायर, यहाँ हर टाइप का आपको रेफ्रिजरेटर मिल जाएगा। और रेफ्रिजरेटर पे अभी जो करंट डिस्काउंट चल रहा है वो है 30% विद QC, यानी कि क्वालिटी चेक। मैं आपको दिखा देती हूँ किस टाइप से रहेंगे। सर वैरायटी क्या रहती है इनमें रेफ्रिजरेटर्स में? रेफ्रिजरेटर की बात करें तो इसमें हम सभी टाइप के रेफ्रिजरेटर आते हैं हमारे पास, सिंगल डोर भी, डबल डोर भी, और जो भी इनमें होती है वैरायटी सभी आती है, छोटा बड़ा सब वो आती है। जितने आप सिंगल डोर लेते हो उसके साथ हम डबल डोर भी देते हैं। ऐसा नहीं है कि वही कि आप सिंगल डोर ही आप ले जाओ, तो उसके साथ ये चीज़ नहीं है कि अगर आपको ये लेना है तो इसी के 10 पीस लेने होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आप वैरायटी बना सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग लेके जा सकते हो। बट सिंगल डोर भी ले जाओ, आप डबल डोर भी ले जाओ, कंपनी आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, ये देख सकते हैं आपको सारा बॉक्स में आपको मिल जाएगा। सैमसंग है, वर्लपूल है, ये देखिए हर टाइप के साइजेस आपको मिल जाएंगे। इस टाइप के रेफ्रिजरेटर्स हो गए। नेक्स्ट यहाँ पे मुझे थोड़ा वॉशिंग मशीन का भी स्टॉक दिखाई दे रहा है। सर वॉशिंग मशीन पे किस टाइप का डिस्काउंट रहेगा? वॉशिंग मशीन पे देखो 3 टाइप का डिस्काउंट होता है हमारे पास। एक होती है सेमी ऑटोमेटिक, एक होती है फुली ऑटोमेटिक, फ्रंट लोड, टॉप लोड, ऐसा करके। तो इन पे जो डिस्काउंट जाता है वो जाता है अराउंड 30% से लेकर 38% तक। ठीक है, जो कि डिस्काउंट होता है ASP से। ओके, तो ये काफ़ी एक अच्छा डिस्काउंट हो जाता है आपको। और वॉशिंग मशीन की हमारे पास कभी कोई कमी नहीं होती। आप उधर भी देखें तो आपको काफ़ी अच्छी वॉशिंग मशीन मिल जाएंगी। ये देख सकते हैं, अच्छा स्टॉक आपको मिल जाएगा वॉशिंग मशीन का। ये फुल्ली ऑटोमेटिक है जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में। ये देखिए इस टाइप से फुल्ली ऑटोमेटिक आपको वॉशिंग मशीन्स मिल जाएंगी। ये पूरा आप देख सकते हैं, ये सारी वॉशिंग मशीन्स ही रहेंगी यहाँ पर। ये सारा स्टॉक मैं आपको दिखा देती हूँ। सारा वॉशिंग मशीन का स्टॉक है, फुल्ली ऑटोमेटिक जो सबसे ज़्यादा आजकल चल रही हैं। और इस पर भी जैसा करने का अलग अलग डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। 30 से लेके 38 तक आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाता है। ये देखिए स्टॉक की सबसे प्लस पॉइंट यही है कि स्टॉक की कोई कमी नहीं है, आपको जितना मर्जी जिस टाइम पे चाहिए आपको मिल जाएगा। गाइज नेक्स्ट मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे आपको ये जो स्टॉक दिखाई दे रहा है, ये सारे मैट्रेसेस आपको मिलने वाले हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स के अलावा सारे ही आइटम्स यहाँ पर हैं। ये आप देख सकते हैं सारे मैट्रेसेस हैं, साइजेस सारे मिल जाएंगे जो जनरली चलते हैं दिल्ली NCR के एरिया में, बहुत ज़्यादा डिमांड में रहते हैं। उस टाइप के आपको मैट्रेसेस मिल जाएंगे। सर से पूछ लेते हैं, सर इनमें डिस्काउंट किस टाइप से रहता है? तो ये सब आप देख सकते हैं सारे जेन्युइन मैट्रेसेस हैं। इनमें होती है जैसे नीलकमल का हो गया, कोरफिट का हो गया, और अदर जो भी ब्रांडेड कंपनीज हैं हमारी, स्लीप वेल भी है इसमें। सभी कंपनीज के मैट्रेसेस आपको मिल जाएंगे। फ्लैट ये होता है 70 to 75% ऑफ पे आपको मिल जाते हैं ऑन MRP। तो ये एक अच्छा डिस्काउंट हो जाता है। हाँ जी, MRP पे 70 to 75%, मतलब बहुत अनबिलीवेबल प्राइस है। आई डोंट थिंक सो कि कोई इतना सस्ता आपको दे सकता है। और रेंज आप देख सकते हैं पूरा एंड तक, यहाँ पे सारे हर टाइप के मैट्रेसेस आपको मिल जाएंगे। साइजेस भी आप देखेंगे, हर साइज का मिलेगा। इसके अलावा हमारे पास फर्नीचर आइटम्स भी आती हैं। वो थोड़ा सा हमारा वहाँ तक जाने का पॉसिबल अभी है नहीं, स्टॉक अभी आया है रेफ्रिजरेटर का। तो वो फर्नीचर आइटम्स भी आपको अच्छे डिस्काउंट में मिल जाएगी। लाइक फर्नीचर में सोफा वगैरह सब कुछ? हाँ जी, सोफा, डबल बेड वगैरह सब कुछ, अलमीरा जो होती है वो सब कुछ आपको मिल जाएंगी। वो अराउंड हो जाता है उस पर भी डिस्काउंट 70 से 75% मान के चलो MRP से। और सारा ही ब्रांड रहेगा इसमें, सारे ब्रांड मिलेंगे आपको जेन्युइन। नेक्स्ट रेंज में आपको दिखा देती हूँ। जहाँ एक तरफ हमारे यहाँ ACs की डिमांड रहती है, उसी दूसरी तरफ हम कहना चाहेंगे कि कूलर की भी डिमांड ऐसी कम नहीं रहती। कूलर्स भी बहुत ज़्यादा डिमांड में रहते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सिम्फनी, मतलब नाम से बिकने वाले कूलर्स जो हैं बहुत ज़्यादा डिमांड में रहते हैं। इस टाइप के आपको कूलर का भी स्टॉक यहाँ पर सारा मिल जाएगा। हर टाइप के ब्रांड हैं, सिम्फनी है, बजाज है, इस टाइप से मिल जाएंगे। आप मेरे बैक साइड पे देख सकते हैं, वहाँ पे क्रॉम्पटन का है, उसे क्वालिटी चेक किया जा रहा है, यानी कि चला के देखा जा रहा है कि किस टाइप से वर्किंग कंडीशन है। बाकी डिस्काउंट की बात कर लेते हैं हम सर से। क्या डिस्काउंट रहेगा कूलर्स पे? डिस्काउंट की बात करें तो यहाँ पे आपको MRP से 55 to 60% डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी आपको सारा चेक करा के दिया जाता है। साइजेस आप देख सकते हैं, वेराइटीज़ आप देख सकते हैं, हर टाइप की आपको वैरायटी मिल जाएगी। और बेस्ट वे होता है चेक करने का, आप आराम से प्राइस देख सकते हैं। ये देखिए क्वालिटी यहाँ पे देख सकते हैं, साइज़ देखिए, पोर्टेबल भी आपको मिल जाएंगे हर टाइप के, जो आजकल अपनी शॉप में या कहीं पे भी आप लगाना चाहते हैं तो उस टाइप से भी यहाँ पे कूलर्स रहेंगे। ये
ये आपको क्वालिटी चेक किया जा रहा है तो बिल्कुल परफेक्ट आपको मिल जाएगा। मैं आपको एक बार कूलर का स्टॉक दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं। ब्रांड देखिए, बजाज है, प्लैटिना है, क्रॉम्पटन है। मेरे बैक साइड आप देखिए, यहाँ भी ये सारे कूलर्स की वैरायटी है। मतलब इस सीज़न में सबसे ज़्यादा डिमांड रहती है कूलर्स की। ये देखिए स्लिम में अगर आपको चाहिए तो स्लिम में आपको मिल जाएगा इस टाइप से। नेक्स्ट मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए एक बिल्कुल पोर्टेबल स्मॉल कूलर जैसे कहते हैं ना क्रॉम्पटन का। ये देखिए इस टाइप से भी आपको मिल जाएगा। वैरायटीज़ की कोई कमी नहीं, कोई भी अगर आप चीज़ लेते हैं, चाहे वो आप एलईडी लें या फ्रिज लें या वॉशिंग मशीन लें, हर चीज़ में आपको वैरायटीज़ यहाँ पर सारी मिलने वाली हैं। नेक्स्ट मैं आपको ये दिखा देती हूँ, इस टाइप से आपको साइकिल्स भी मिल जाएंगी। सर इनके बारे में थोड़ा सा हमें डिस्क्राइब कर देंगे आप? सर ये मैम जैसे देख सकते हो अर्बन टेरेन की साइकिल है। हाँ जी। ये पैक आती है साइकिल। ओके। ठीक है, और बाद में इसको ओपन करके आप मतलब इसको जोड़ सकते हो। साइकिल ये सब पार्ट्स में आती है। तो ये बिल्कुल ब्रांड न्यू साइकिल है। तो आप देख सकते हो जैसे साइकिल है, साइकिल ये मतलब पार्ट्स में आती है। आपको ओपन करके फिर इसको जोड़ना होता है जो, और फिर ये बिल्कुल ब्रांड न्यू साइकिल है। ठीक है, पैकिंग में है। इसके अलावा ट्रेडमिल भी है हमारे पास। अगर बात की जाए डिस्काउंट की, ट्रेडमिल पे जो डिस्काउंट है वो होता है एमआरपी से 80%, फ्लैट 80% है। और जो हमारा साइकिल पे डिस्काउंट है वो अराउंड हो जाता है 60%, 65% एमआरपी से फ्लैट। ठीक है, ये सारी एमआरपी पे डिस्काउंट आपको मिल जाएंगे इन साइकिल्स में। सर साइकिल्स में भी साइजेस वगैरह रहते हैं? साइजेस में सब कुछ होता है यहाँ पे। वहाँ हीरो की भी साइकिल्स आप देख सकते हैं, सामने आप देख सकते हैं। ठीक है, मतलब ब्रांड भी आपको सारे ही मिल जाएंगे। मिक्स में आपको ब्रांड मिल जाएंगे, ट्रेडमिल्स मिल जाएंगे। आजकल लोग बड़ा फिट एंड फाइन होना चाहते हैं तो इन चीज़ों की भी डिमांड रहती है। मतलब सारा ही डिमांडिंग आइटम आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सब कुछ मिल जाएगा जो मतलब मार्केट में अच्छा चलता है। और जो अमेज़न पे बिकता है वो अप्रोक्सीमेटली सभी आइटम्स हमें यहाँ पे मिलता है। यहाँ पे आपको कुछ ग्रॉसरी आइटम्स भी मिल जाएंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ किस टाइप से आइटम्स रहेंगे। ये देखिए, ये आपको डिश वॉश लिक्विड मिल जाएगा कि बर्तन वगैरह साफ़ करने के लिए। ये देखिए शावर जेल हो गया, इस टाइप से आपको मिल जाएगा। रूम फ्रेशनर, मतलब हर टाइप का आइटम आपको यहाँ पर मिलने वाला है। सर इन आइटम्स में किस टाइप से डिस्काउंट रहता है? इस आइटम्स पे हो जाता है अराउंड 70% डिस्काउंट एमआरपी पे रहेगा। ठीक है, और इसमें थोड़ा सा जैसे और आइटम्स अगर मैं दिखाऊँ इस बॉक्स को, जैसे मैं ओपन करता हूँ इसमें देखते हैं क्या निकलता है। ओके, हर बॉक्स में कुछ अलग आइटम है। ठीक है, इसमें अगर बात करें तो ये ड्राई फ्रूट है। ठीक है, जो होते हैं। हाँ जी, ये भी आपको अराउंड 70% पे ही मिलेगा। ओके, 70% डिस्काउंट पे मिल जाएगा। इस तरह से ड्राई फ्रूट्स हम कह सकते हैं वो भी यहाँ पर मिलने वाले हैं। अलावा एक दो बॉक्स और मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, इसमें देख सकते हो आप, ये ब्लूबेरी होता है। ओके, ब्लूबेरीज आपको मिल जाएंगे। हाँ जी, सारा पैक्ड मटेरियल आपको यहाँ पर मिलने वाला है। सारे बॉक्स में आप दिखा सकते हैं। क्वांटिटी आप देख सकते हैं। बाकी ये जितना भी पैक्ड है इन सब में यही रहेगा। क्या है इसमें ये देखिए आपको आलमंड्स मिल जाएंगे। देखिए बादाम का आपको पैक्ड में मिलने वाला है इस टाइप से। ठीक है, ये काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में है हमारे पास ड्राई फ्रूट अवेलेबल। ओके, और ये भी आपको 70% ऑफ पे मिल जाएंगे मार्केट से। मतलब हर चीज़ पे आपको किसी पे आपको एमआरपी पे डिस्काउंट है, कहीं पे एएसपी, मतलब डिस्काउंट तो आपको सब पर ही मिलने वाला है। तो ये बहुत ही प्यारी डील है कि अगर आप यहाँ से डील करते हैं, एक तो रेंज बहुत सारी है, वैरायटीज़ बहुत सारी हैं, और प्लस में आपको डिस्काउंट काफ़ी अच्छा मिल जाता है। ये सारा स्टॉक ग्रोसरी के आइटम्स का है। ठीक है, ग्रोसरी और पेंट्री आइटम्स है, आप पीछे तक देख सकते हैं। हाँ जी, बहुत आपको मिल जाएगा यहाँ पे। बहुत है। ओके, स्टॉक रेगुलर आता भी रहता है। हाँ जी, और सारा सर जैसे व्हाट्सएप पे अगर कोई अपडेट चाहता है तो वो सब मिल जाएगा। डेफिनेटली, जो भी हमसे व्हाट्सएप पे ऑफिस टाइमिंग में कांटेक्ट करता है हम उसको पूरा मतलब टाइम देते हैं। ओके, उसको सबसे टर्म्स एंड कंडीशन बताई जाती है। ठीक है, इन केस अगर कोई फ़ोन नहीं भी उठा पाता तो उसको कॉल बैक जरूर जाएगा। ठीक है, मैसेज आने में थोड़ा सा लेट भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि अगले दिन आएगा, उसी दिन आ जाएगा, तो थोड़ा सा लेट होगा। ओके सर, जैसे आजकल लॉकडाउन चल रहा है, कोविड-19 चल रहा है, तो पॉसिबल नहीं है कि हर कोई विजिट कर सके, तो ऑनलाइन भी डील हो जाता है? हाँ जी, तो ऑनलाइन भी आप हमसे डील कर सकते हैं। आप मुझे कॉन्टैक्ट करें, मैं आपको लिस्ट प्रोवाइड करवाऊँगा और लिस्ट के थ्रू आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। ठीक है, हम उसको एक बार टैली करके ऑर्डर को फिर हम आपको फॉरवर्ड कर देते हैं। और सर पेमेंट मोड क्या रहता है? पेमेंट मोड रहता है हमारा ऑनलाइन हो गया, आरटीजीएस हो गया। ठीक है, कैश में बहुत कम डील करते हैं। ओके, तो सारा लीगली काम होता है क्योंकि तो फिर सब सारा आपको ऑनलाइन आप सब कुछ कर सकते हैं। बाकी आप विजिट करना चाहते हैं तो विजिट भी यहाँ पे पॉसिबल है। और सारा ही जीएसटी आपको बिल यहाँ पर मिलने वाला है। जीएसटी प्रॉपर हर आइटम का आपको जीएसटी बिल मिलेगा। ठीक है, और जिसमें आपको कोई भी मतलब प्रॉब्लम वाली बात नहीं आएगी आपको।
ट्रांसपोर्टेशन अगर आपको चाहिए तो उसमें भी हम ईबे बिल आपको बना के देते हैं, ताकि आपको ट्रांसपोर्टेशन में भी कोई प्रॉब्लम ना आए। ओके, मतलब हर तरीके से यहाँ पे आपको हर तरह की हेल्प मिलेगी, हर तरह का सपोर्ट मिलेगा, और जितना भी आप बिजनेस जितने भी अमाउंट से स्टार्ट करना चाहते हैं, जैसा आपका बजट है उस टाइप से आपको एडवाइस भी यहाँ पर मिल जाएगी। गाइस, आप देख सकते हैं मेरे बैक साइड पे सारे क्लोज बॉक्सेस का स्टॉक है। स्टॉक आपको काफ़ी सारा यहाँ पर मिलने वाला है, हर टाइप के आइटम्स रहेंगे। बाकी जो भी न्यू अपडेट रहता है उसके लिए इनका खुद का भी चैनल है kase rocks के नाम से, उसका मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड किया है। बाकी जितनी भी डिटेल्स है, लाइक एड्रेस हो गया, कॉन्टैक्ट नंबर, वो सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और स्क्रीन पे भी आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिखाई दे रहा होगा, जिसके थ्रू आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ऑफिस टाइमिंग में आप कभी भी कॉल कर सकते हैं, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। थोड़ा पेशेंस रखिए, लेट मिले लेकिन आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। और विजिट करना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है, डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं एड्रेस। तो गाइस, जैसे कि इस पूरी वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छे आपको आइटम्स दिखाए हैं, सारे ही आइटम्स आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। और अगर आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं वो भी बहुत ही कम अमाउंट से, तो सबसे बेस्ट प्लेस है। तो एडवाइस करूँगी एक बार विजिट ज़रूर करें, विजिट नहीं है पॉसिबल कॉन्टैक्ट ज़रूर करें, क्योंकि ये एक बहुत ही गोल्डन चांस है जिससे आप थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट में बहुत ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, इसी तरीके से हमारे साथ बने रहें, और कोविड-19 के सारे ही सेफ्टी रूल्स को फॉलो करें। सो थैंक यू।